हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताने वाला कि हमारा दिवाली का लाइट ख़राब हो जाता है तो कैसे हम लोग रिपेयर कर सकते हैं इसको। हाँ दोस्तों, तो चलते हैं आज लेके इस वीडियो में। हम लोग पहले इसको चेक करेंगे कि ये लाइट चालू है या नहीं। तो हम लोग प्लग को इन करेंगे बोर्ड में। देखो ये चालू नहीं है, मतलब ये ख़राब हो चुका है। तो हम लोग इसको रिपेयर कैसे करेंगे? हम लोग पहले इसको चेक करेंगे कि कहीं वायर तो छूटा हुआ नहीं है, कहीं कनेक्शन तो कटा हुआ नहीं है। तो हाँ दोस्तों, हम लोग पूरा चेक करेंगे तो हमें दिखा कि यहाँ पे वायर कट गया है। इसको हम लोग कैसे ज्वाइन करेंगे? तो ये ज्वाइन करने पे चालू होगा या नहीं? तो हाँ दोस्तों, हम लोग चेक करते हैं, इसको पहले ज्वाइन करते हैं। हम लोग ज्वाइन कर रहे हैं, फिर हम लोग इसको सेफ्टी के लिए सेलो टेप लगा देंगे। ओके फ्रेंड्स, यदि हमारा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अब हम लोग चेक करेंगे कि ये जलता है कि नहीं, फिर इसको प्लग इन करेंगे। तो देखो दोस्तों, ये रिपेयर हो चुका है, इतनी कम समय में रिपेयर हो चुका है। ये देखो ब्रेन रिपेयर हो चुका है पूरा, ये बाकी अच्छे से काम कर रहा है। तो हाँ दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और शेयर भी करें।